एक भूखी बिल्ली को रास्ते में एक चमकता हुआ जादुई सिक्का मिलता है। जैसे ही वह उसे छूती है, उसकी इच्छाएं पूरी होने लगती हैं। पहले वह ढेर सारा दूध मांगती है, फिर मछलियां और आखिर में सोने का बिस्तर। लेकिन लालच में आकर वह इतनी इच्छाएं मांग लेती है कि सिक्का गायब हो जाता है और वह फिर से खाली पेट रह जाती है। सीख लालच बुरी बला है। बिल्ली अब समझ गई है कि संतोष सबसे बड़ा धन है और लालच से हमेशा नुकसान होता है। वह अब अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण रखना सीख गई है और दूसरों के साथ अपनी खुशियों को साझा करने लगी है। बिल्ली को ये एहसास हुआ कि असली खुशी दूसरों के साथ समय बिताने में है, न कि सिर्फ अपने लिए चीजें मांगने में। अब वह अपनी जिंदगी में खुश रहने लगी है और अपने दोस्तों के साथ हर छोटे छोटे पल को खुशियों में